क्या आपको मालूम है भारतीय रेलवे कितने दिनों बाद ट्रेन के कंबलों को धोते हैं? आपको जानकर हैरानी होगी कि रेलवे की रिजर्वेशन बोगियों में रात की जर्नी में यात्रियों को जो भी कंबल दिया जाता है उसकी सफाई को लेकर बहुत सी शिकायतें रहती है और एक ही कंबल रोज अलग अलग लोगों को दिए जाते हैं। इनका हाइजीन सबसे बड़ा सवाल है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने लोकसभा में बताया कि ट्रेन में यात्रियों द्वारा इस्तेमाल किए गए कंबल महीने में कम से कम एक बार ही धुलवाए जाते हैं, क्योंकि इन्हें बार बार धोया नहीं जा सकता है। मशीनीकृत लॉन्ड्रियों और लिनन की धुलाई के लिए मानक मशीनों और तय रसायनों का उपयोग करके धोया जाता है। भारतीय रेलवे द्वारा ट्रेन में यात्रियों को दिए जाने वाले कंबल विभिन्न रेलवे जोन द्वारा अधिकृत वेंडरों या स्थानीय स्तर पर चयनित सप्लायर से खरीदे जाते हैं। ये कंबल आमतौर पर रेलवे के मानकों और विशिष्टताओं के अनुसार बनाए जाते हैं, जो देश में टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में बनाए जाते हैं।